एक घने जंगल में एक छोटा सा हाथी रहता था जिसका नाम गोलू था। गोलू बहुत प्यारा और शरारती था, मगर इसका दिल हमेशा सबकी मदद के लिए तैयार रहता था। वो हर सुबह जल्दी उठकर जंगल में घूमता फिरता और हर जानवर से मिलकर इसका हाल पूछता था। जंगल के सब जानवर गोलू को पसंद करते थे क्योंकि वो कभी किसी को अकेला नहीं छोड़ता था। एक दिन गोलू दरख्तों के दरमियान चलते चलते एक ऐसी जगह पहुंच गया जहां उसने कभी कदम नहीं रखा था। अचानक उसे दरिया के करीब से नीली रोशनी नजर आई। वो हैरान होकर आगे बढ़ा। पानी की लहरें आहिस्ता आहिस्ता चमक रही थीं, जैसे कोई दरिया के अंदर बैठा बातें कर रहा हो। गोलू ने कान लगाकर सुना तो उसे महसूस हुआ कि दरिया इससे कुछ कहना चाहता है। दरिया ने नरमी से आवाज दी, गोलू मैं जादुई दरिया हूँ और मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। जंगल में बहुत ज्यादा प्लास्टिक और कचरा फेंका जा रहा है, इससे न सिर्फ पानी गंदा हो रहा है बल्कि मछलियों और दूसरे जानवर भी तकलीफ में हैं। गोलू ने बगैर वक्त जाया किए फौरन दौड़ लगा दी। वो हिरन के पास गया, फिर खरगोश के पास, फिर बंदर के पास। उसने सबसे कहा कि जंगल मुश्किल में है। सब ने गोलू की बात सुनी और इसके साथ खड़े होने का वादा किया। थोड़ी ही देर में सब जानवर दरिया के किनारे पहुंच गए। किसी के हाथ में पत्ते थे, किसी के पास टूटी टहनियां थीं जिनसे वो कचरा जमा कर रहे थे। बंदर ऊंची शाखों पर चढ़कर प्लास्टिक उतार रहा था। तोता सबको बता रहा था कि किस जगह ज्यादा गंदगी है। गोलू बड़े बड़े पत्थरों को हटा रहा था ताकि पानी आसानी से बह सके। कुछ घंटों के बाद जंगल पहले से ज्यादा साफ सुथरा हो गया। हर तरफ खुशबू और ताजगी फैल गई। जब सब काम कर चुके तो दरिया पहले से ज्यादा चमकने लगा। उसने गोलू से कहा, तुमने सबको इकट्ठा किया, तुम्हारी वजह से जंगल दोबारा खूबसूरत हो गया। मैं तुम्हें एक खास तोहफा देता हूँ। दरिया ने एक रोशन बूंद गोलू की पेशानी पर गिराई, इतनी नरम और गर्म कि गोलू को लगा इसके अंदर कोई नई रोशनी जाग उठी है। इस बूंद के बाद गोलू के कान चमकने लगे। अब वो न सिर्फ दूर की आवाजें सुन सकता था बल्कि ये भी जान सकता था कि कौन सा जानवर मदद चाहता है। इस दिन के बाद गोलू जंगल का मुहाफिज बन गया। कोई छोटा जानवर कहीं फंसता या कोई परिंदा जख्मी होता तो गोलू फौरी पहुंच जाता। सारा जंगल इस पर फख्र करता था। सब ने ये सबक सीखा, जब हम सब मिलकर काम करें तो जंगल हो या दुनिया, कोई मुश्किल बड़ी नहीं रहती।